Hello students, welcome again in the wonderful world of accountancy. In this class, you will learn how to prepare revaluation account and entries related to revaluation account. But before I start, I'll suggest you all to please like and subscribe my channel. Now, first we must know the meaning of revaluation account. It means an account which shows distribution of profit or loss between or among partners which may arise due to fall or increase in the value of asset and liabilities. Note, we prepare revaluation account at the time of change in profit sharing ratio between existing partner, comma, admission of a partner, comma, retirement of a partner, and at the time of death of a partner. Please note one more thing, that profit and loss adjustment account is also known as revaluation account. Now, before getting any practical knowledge regarding revaluation account, one should know why we prepare revaluation account. Revaluation account क्यों बनाया जाता है? इसको बनाने का मकसद क्या है? So, we prepare revaluation account due to historical cost concept. आपने historical cost concept 11th class में पढ़ा था, जिसके according हम अपनी assets को books में या balance sheet में उस value पे show करते हैं जिस पे हम उसे acquire करते हैं after reducing depreciation. But current market में उसका value ज़्यादा भी हो सकता है. Like in the given example, book value represented by us is of rupees 1 lakh, whereas its actual market value is of rupees 10 lakh. अगर हम market में आज ही अपना partnership resolve करते, बिना profit sharing ratio change किए, तो 10 lakh के according जिस partner का ज़्यादा share था, उसको ज़्यादा portion मिलता. और ये building हमने पुराने ratio में ही बनाया था. अब हम अपना ratio change करने वाले हैं. और future में अगर ये building बिका, तो ये market value के हिसाब से बिकेगा. इट मीन्स जब ये बिल्डिंग बना था, जिस पार्टनर ने ज़्यादा कंट्रीब्यूट किया था उसको ज़्यादा शेयर मिलना चाहिए था. बट अब जब रेशियो चेंज हो गया और फ्यूचर में हमने बिजनेस डिसकंटिन्यू किया और इस बिल्डिंग को सेल किया, तो जो पार्टनर पहले ज़्यादा शेयर कर रहा था अब उसको कम शेयर मिलेगा. तो इस तरीके के डिस्प्यूट को रिमूव करने के लिए एट द टाइम ऑफ एडमिशन, एट द टाइम ऑफ चेंज इन प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो और एट द टाइम ऑफ रिटायरमेंट और डेथ वी मेक रिवैल्यूएशन अकाउंट. इसीलिए रिवैल्यूएशन अकाउंट को हम प्रॉफिट एंड लॉस एडजस्टमेंट अकाउंट भी बोलते हैं, बिकॉज इट एडजस्टेस द वैल्यूज ऑफ एसेट्स एंड लायबिलिटीज एट द टाइम ऑफ एडमिशन, रिटायरमेंट, डेथ और चेंज इन प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो. नाउ आफ्टर नोइंग मीनिंग ऑफ द टर्म रिवैल्यूएशन, वन शुड नो द फॉर्मेट ऑफ रिवैल्यूएशन ऑल्सो. फॉर रिमेंबरिंग द फॉर्मेट फॉर रिवैल्यूएशन, यू शुड रिमाइंड the format for profit and loss account which you learn in 11th class. उसमें आप debit side पे सारे expenses and losses को represent करते थे और credit side पे सारे income और gains को represent करते थे. And as we know, revaluation account is also known as profit and loss adjustment account. तो इसका भी concept और funda बिल्कुल वैसा ही है. Even in this account, we will represent all expenses and losses on debit side and all income and gains on credit side. Now question arises, which type of expenses and losses or which type of income and gain? अगर किसी asset की value में कमी आती है, then it will be termed as loss. That's why we are writing it on debit side with two asset and the amount is to be represent with decreased value. And whenever there is increase in liability, then it will also be termed as loss. Therefore, we will write it on debit side also with increased value of liability. And when we find any unrecorded liability at the time of reconstitution, then it will also be recorded on debit side of revaluation account. Similarly, when we move to other side on credit side, we will represent all incomes. Or agar koi asset ka value badhta hai, then it will be termed as income for you and we will show it on credit side. Aise hi agar koi liability kam ho jaye, then it will also be termed as income for you and we will write on credit side. When there is any unrecorded asset एट द टाइम ऑफ रिकॉन्स्टिट्यूशन, इट मीन्स जब आप रिकॉन्स्टिट्यूशन कर रहे थे तो आपको एक एसेट दिखा जिसको आपने बुक्स में शो नहीं कर रखा. नाउ यू वॉन्ट टू रिकॉर्ड दैट एसेट एंड इट विल इंक्रीज यूर इनकम, बिकॉज वेन एवर देर इज इंक्रीज इन एसेट, इट विल इंक्रीज अवर इनकम और इट विल क्रिएट गेन फॉर अस. नाउ वी विल राइट इट ऑन क्रेडिट साइड. नाउ आफ्टर पोस्टिंग इनकम एंड एक्सपेंस द बैलेंस, इफ बैलेंसिंग फिगर कम्स ऑन डेबिट साइड, वी विल राइट प्रॉफिट. And that profit is to be distributed between partners in their old ratio. And if balance sheet figure is coming on credit side, we will write it with the name of loss.
and that loss is also distributed in partners in their old ratio. Now, for better understanding of the concept of revaluation account, we will study those entries or effects individually. Let's start. First, when there is an increase in the value of an asset, जब किसी एसेट की वैल्यू बढ़े, एज यू नो, वेन एवर देर इज इंक्रीज इन द वैल्यू ऑफ एसेट, एसेट मस्ट बी डेबिटेड एंड ऑन द रिवर्स साइड वी मस्ट क्रेडिट द रिवैल्यूएशन अकाउंट विद द अमाउंट ऑफ इंक्रीज. नाउ फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग आई एम गिविंग यू एन एग्जाम्पल. इन द गिवन एग्जाम्पल वैल्यू ऑफ बिल्डिंग इज इंक्रीज बाय 10,000. देयर फॉर एंट्री इज बिल्डिंग अकाउंट डेबिट बाय रुपीज 10,000 टू रिवैल्यूएशन अकाउंट बाय रुपीज 10,000. सिंस increase in the value of building will be termed as income and incomes are to be written on credit side of revaluation account. That's why I'm writing revaluation on credit side. And since building is termed an asset and whenever there's increase in an asset that must be debited, that's why I'm debiting building with rupees 10,000. Therefore entry is building account debit to revaluation account. Now situation 2, when there is decrease in the value of an asset, kisi asset ka value kam hona. And as you know, fall in the value of an asset will be termed as loss. And loss must be written on debit side of revaluation account. That's why I'm debiting revaluation account. And fall in the value of an asset is to be written on credit side of asset account. That's why I'm crediting asset account. Therefore, entry is revaluation account debit to asset account. For better understanding, let us take an example. In the given example, value of building falls by rupees 10,000. And when building's value fall by rupees 10,000, entry is revaluation account debit to building account with the amount of fall, that is rupees 10,000. Now for increasing the value of an liability, whenever there is an increase in the value of liability, it will be termed as a loss and loss are to be shown on debit side of revaluation account. That's why I'm debiting revaluation account. And as you know from 11th class, whenever there is increase in the value of liability, it must be credited. That's why we will credit liabilities individually. Now for better understanding, I'm taking an example. In the given example, creditors ka value 1 lakh se increase ho raha hai. Jab creditors ka value 1 lakh se increase hoga, to revaluation account debit ho jayega 1 lakh se aur creditor credit ho jayega 1 lakh se. Since increase in the value of creditor will be termed as increase in liability. Aur jab liability badhta hai to wo credit hota hai. और ये हमारे लिए लॉस है. दैट्स व्हाई आई एम डेबिटिंग रीवैल्यूएशन अकाउंट. नाउ एंट्री फॉर डिक्रीजिंग द वैल्यू ऑफ लायबिलिटी. व्हेनेवर देयर इज डिक्रीज इन द वैल्यू ऑफ लायबिलिटी, इट विल इंक्रीज प्रॉफिट. देयरफॉर एंट्री इन दिस केस इज लायबिलिटीज अकाउंट डेबिट टू रिवैल्यूएशन. व्हेनेवर देयर इज डिक्रीज इन द वैल्यू ऑफ लायबिलिटी, लायबिलिटी मस्ट बी डेबिटेड. दैट्स व्हाई आई एम डेबिटिंग लायबिलिटी एंड इट विल बी टर्म्ड एज इनकम फॉर अस. दैट्स व्हाई आई एम क्रिएटिंग रिवैल्यूएशन अकाउंट. For better understanding of this entry, I'm taking an example. There is a decrease in the value of liability of bills payable by rupees 10,000. Therefore, entry will be bills payable account debit, क्योंकि liability कम हो रहा है, liability कम होगा तो वो debit होगा to revaluation account, क्योंकि आपके लिए ये income है और income credit side पे लिखा जाता है. Now, case 5. फॉर रिकॉर्डिंग एन अनरिकॉर्डेड एसेट. एक एसेट जो बुक्स में रिकॉर्ड नहीं थी बट एट द टाइम ऑफ रिकॉन्स्टिट्यूशन वी विल रिकॉर्ड इट. तो एंट्री होगा एसेट अकाउंट डेबिट सिंस द वैल्यू ऑफ एसेट इंक्रीजेस टू रिवैल्यूएशन अकाउंट बिकॉज इट विल बी टर्म्ड एज एन इनकम. तो एंट्री हो गया एसेट अकाउंट डेबिट टू रिवैल्यूएशन अकाउंट. नाउ फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग ऑफ द टॉपिक आई एम गिविंग यू एन एग्जाम्पल. इन द गिवन एग्जाम्पल एट द टाइम ऑफ रिकॉन्स्टिट्यूशन पार्टनर्स फाउंड देयर इज वन टाइपराइटर. उनके पास एक टाइपराइटर है उस वैल्यू वॉज रिटन इन द बुक एज जीरो, जिसकी वैल्यू उन्होंने जीरो लिखी हुई थी. अब उसका रिलाइजेबल वैल्यू 2000 है. सो देयर फॉर दे मस्ट रिकॉर्ड इट. उनको रिकॉर्ड करना चाहिए. अगर वो रिकॉर्ड करेंगे तो एंट्री बनेगा टाइप राइटर्स अकाउंट डेबिट टू रिवैल्यूएशन अकाउंट बाय रुपीज 2000. नाउ फॉर एन अनरिकॉर्डेड लाइबिलिटी. जब एक अनरिकॉर्डेड लाइबिलिटी अराइज हो जाए, आप खुद सोचिए. आप घर से निकले एंड यू अज्यूम दैट यू आर लाइबल टू पे समवन रुपीज 20,000. बट जब आप वहां पहुंचे दैट पर्सन सेज दैट योर नेट ड्यू बैलेंस इज 25,000. तो आपका जो 5,000 जो 5,000 आपको एक्स्ट्रा पे करना पड़ रहा है
दैट विल बी टर्म्ड एज लॉस फॉर यू. सिमिलरली जब भी अनरिकॉर्डेड लाइबिलिटी अराइज होगा इट विल बी टर्म्ड एज लॉस फॉर अस. देयरफॉर एंट्री इन दिस केस इज रिवैल्यूएशन अकाउंट डेबिट टू लाइबिलिटी अकाउंट. रिवैल्यूएशन इसलिए डेबिट हुआ सिंस इट विल बी टर्म्ड एज लॉस, एंड लाइबिलिटी इसलिए क्रेडिट हुआ व्हेन एवर देर इज इंक्रीज इन द वैल्यू ऑफ लाइबिलिटी इट मस्ट बी क्रेडिटेड. नाउ फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग आई एम टेकिंग एन एग्जाम्पल. योर फर्म फाउंड देर इज वन अनरिकॉर्डेड लाइबिलिटी ऑफ रुपीज 40,000 इन रिस्पेक्ट ऑफ बिल्स पेबल जो आपने रिकॉर्ड नहीं कर रखा, तो अब आपको रिकॉर्ड करना पड़ेगा. जब आप रिकॉर्ड करेंगे तो लाइबिलिटी क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा. और सिंस देर इज एन इंक्रीज इन लाइबिलिटी इट विल क्रिएट अ लॉस फॉर यू. देयरफॉर एंट्री इन दिस केस इज रिवैल्यूएशन अकाउंट डेबिट बाय रुपीज 40,000 टू बिल्स पेबल बाय रुपीज 40,000. नाउ सेवन सिचुएशन फॉर ट्रांसफरिंग प्रॉफिट ऑन रिवैल्यूएशन. फर्स्ट यू मस्ट नो व्हेन प्रॉफिट अराइज. व्हेन क्रेडिट साइड ऑफ रिवैल्यूएशन अकाउंट इज ग्रेटर देन इन कंपैरिजन टू डेबिट साइड, और वी कैन से व्हेन एवर वी आर राइटिंग बैलेंसिंग फिगर ऑन डेबिट साइड इट विल बी टर्म्ड एज रिवैल्यूएशन प्रॉफिट. सो दैट प्रॉफिट विल इंक्रीज योर कैपिटल. जब कैपिटल इंक्रीज होगा तो कैपिटल क्रेडिट होगा और रिवैल्यूएशन अकाउंट डेबिट होगा. दैट्स वाई एंट्री इज रिवैल्यूएशन अकाउंट डेबिट टू ऑल पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट इंडिविजुअली. मीन्स वी विल डिस्ट्रीब्यूट दिस प्रॉफिट इन पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट इन देयर ओल्ड प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो. प्लीज कीप दिस थिंग इन योर माइंड. द प्रॉफिट विच कम्स फ्रॉम रिवैल्यूएशन अकाउंट डिवाइडेड बिटवीन और अमंग पार्टनर्स इन देयर ओल्ड रेशियो. नाउ फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग आई एम गिविंग यू एन एग्जाम्पल. इन द गिवन एग्जाम्पल प्रॉफिट इज देयर ऑफ रुपीज 40,000 एंड आई एम अज्यूमिंग टू पार्टनर्स आर देयर ए एंड बी एंड नो अदर इन्फॉर्मेशन इज गिवन टू यू. सो वी विल डिवाइड दिस प्रॉफिट इन देयर ओल्ड रेशियो. बट वेन नो रेशियो इज गिवन देन वी विल अज्यूम इक्वल. देयरफॉर एंट्री इन दिस केस इज रिवैल्यूएशन अकाउंट डेबिट बाय रुपीज 40,000 टू एज कैपिटल अकाउंट बाय रुपीज 20,000 टू बीज कैपिटल अकाउंट बाय रुपीज 20,000. नाउ फॉर ट्रांसफरिंग लॉस ऑन रिवैल्यूएशन अकाउंट. बिफोर पोस्टिंग एंट्री फॉर लॉस वन शुड नो द कंडीशन इन विच लॉस अराइजेस. दैट कंडीशन इज वेन डेबिट साइड ऑफ रिवैल्यूएशन अकाउंट एक्सीड्स इट्स क्रेडिट साइड एंड वी हैव टू राइट बैलेंसिंग फिगर ऑन क्रेडिट साइड देन इट विल बी टर्म्ड एज लॉस. अगर रिवैल्यूएशन अकाउंट का डेबिट साइड ज्यादा हो जाए उसके क्रेडिट साइड से तो इट विल बी टर्म्ड एज लॉस. एंड एज यू नो लॉस विल डिक्रीज योर कैपिटल. दैट्स वाई वी आर डेबिटिंग कैपिटल अकाउंट. एंड एंट्री इन दिस केस इज पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट डेबिट अगेन इंडिविजुअली इन देयर ओल्ड रेशियो टू रिवैल्यूएशन अकाउंट. फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग आई एम टेकिंग एन एग्जाम्पल. फॉर एग्जाम्पल देर इज अ लॉस ऑफ रुपीज 20,000 एंड अगेन टू पार्टनर्स आर देयर ए एंड बी एंड नो इन्फॉर्मेशन इज गिवन रिगार्डिंग देयर रेशियो. देयरफॉर वी विल अज्यूम इक्वली. एंड एंट्री इन दिस केस इज एज कैपिटल अकाउंट डेबिट बाय रुपीज 10,000 बीज कैपिटल अकाउंट डेबिट बाय रुपीज 10,000 रिवैल्यूएशन अकाउंट बाय रुपीज 20,000. नाउ बिफोर एंडिंग द क्लास फॉर द डे वन शुड नो दैट ओनली वन ऑफ द टू इट मीन्स लॉस और प्रॉफिट विल अराइज इन एनी क्वेश्चन. एंड फाइनली गुड बाय एंड डोंट फॉरगेट टू लाइक एंड सब्सक्राइब माई चैनल. थैंक यू.